दारू तू पीवा, बीड़ी तू पीवा, सिगरेट तू पीवा, गुटखा तू खावा, की बनाए तेरी में। अरे हम चिल करे क्योंकि हमारा दिल करे। जो भी उड़ा रहे अपना बाप का उड़ा रहे, तेरा बाप कौन सा हमारा बिल भरे है। दोस्तों अगर आप यहाँ पे कॉमेडी वीडियो इंस्टाग्राम रील के अंदर बनाते हैं या यहाँ पे किसी भी प्लेटफॉर्म चाहे यूट्यूब हो, फेसबुक हो, कई बार भी आप कॉमेडी वीडियो बनाते हैं, तो आज मैं लाया हूँ आपके लिए टॉप 50 फनी साउंड इफेक्ट जो कि आप अपनी वीडियो के अंदर यूज़ करके आप अपनी वीडियो को बहुत ही बेहतर यहाँ पे अट्रैक्टिव वीडियो यहाँ पे बना सकते हैं। और यहाँ पे जितने भी यहाँ पे कॉमेडी वीडियो होते हैं इंस्टाग्राम रील के अंदर, वो यहाँ पे बैकग्राउंड में इसी तरह यहाँ पे फनी साउंड होते ही है और आप सोचते रहते होगे कि ये साउंड कहाँ से लाए। तो आज मैं आपको यही साउंड के बारे में बताने वाला हूँ जो कि टॉप 50 यहाँ पे फनी साउंड होने वाले हैं। तो इसको कैसे डाउनलोड करना है और आपको कहाँ पे यूज़ होने वाला है और इसका नेम क्या होगा, वो सब कुछ आगे इस वीडियो के अंदर आपको पता चलने वाला। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। हेलो गाइस, मेरा नाम शैलेश, टेक्निक शैलेश यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसे यहाँ पे मैं आपको जो यहाँ पे टॉप 55 फनी साउंड इफेक्ट के बारे में बताने वाला हूँ, उसको डाउनलोड कैसे करना वो मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। सबसे पहले ये जो टॉप 55 फनी साउंड है वो आप सुन लीजिए और इसका कहाँ यूज़ कर सकते हैं वो आपको पता चलेगा वीडियो के दौरान, क्योंकि यहाँ पे मैंने सबका नाम दिया है और यहाँ पे आप वॉइस सुन लेंगे, ये इफेक्ट सुन लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि मुझे इसकी ज़रूरत है और इसको मैं डाउनलोड कर सकता हूँ। तो ये वीडियो के लास्ट में आपको पता चलेगा कि इसको डाउनलोड कैसे करना है। सबसे पहले आप यहाँ पे सुन लीजिए कि ये साउंड इफेक्ट कौन से है। Wow! Wow!
अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं कि ये टॉप 50 फनी साउंड को डाउनलोड कैसे करना है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन पार्ट में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। सिंपल सा इस लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे तो मेरी वेबसाइट पे पहुंच जाएंगे। तो वहाँ से आप मेरी जो ये टॉप 55 साउंड इफेक्ट है फनी वाले वो आप डाउनलोड कर सकते हैं सिर्फ एक ही क्लिक के अंदर। सिंपल सा आपको उस आर्टिकल पे जाना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन पार्ट में इसका लिंक मिल जाएगा। तो जाइए डाउनलोड कीजिए और अपने कॉमेडी वीडियो के अंदर ये यूज़ कर सकते हैं। और अगर इस वीडियो के अंदर आपको ये वाला जो इन्फॉर्मेशन है वो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और इसी तरह वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए मैं आपको मिलता हूँ एक और नेक्स्ट टाइम, तो चलिए बाय बाय।